एक छोटा लड़का रोज स्कूल जाते समय अपने टिफिन से एक रोटी निकालकर पास वाले कुत्ते को दे देता था। वो कुत्ता उसकी गली में ही रहता था, भूखा पर बहुत शांत। एक दिन बारिश बहुत तेज थी, लड़का स्कूल नहीं गया। कुत्ता भीगते हुए उसी जगह खड़ा रहा। उसे नहीं पता था आज रोटी क्यों नहीं आई। अगले दिन लड़का आया तो कुत्ता वहां नहीं था। वो उदास हो गया। कुछ दूर जाते ही उसने देखा, वो कुत्ता पास के पेड़ के नीचे बैठा था, लेकिन अकेला नहीं। उसके पास दो छोटे पिल्ले थे और लड़के की दी हुई रोटी का आधा टुकड़ा अब भी उसके पास रखा था। जहां दिल से दी जाए रोटी, वहां भूखा कोई नहीं रहता।